दोस्तों कैसा होगा जब कोई आपके गले में रस्सी या फंदा बांध दे, वो फंदा आपके गले को काटता हुआ अंदर तक चला जाए। ऐसा ही कुछ इस गाय के साथ हुआ है। इसके गले में जो रस्सी थी वो गले को काटते हुए अंदर तक चली गई थी। उस समय इस गाय को इतनी पीड़ा हो रही होगी। इसे देखकर रेस्क्यू टीम आती है और गाय को पकड़कर रेस्क्यू कर ले जाते हैं। रेस्क्यू टीम सबसे पहले इस गाय का फंदा जो है वो काटती है और उस गाय को साफ करती है और दवा लगाकर पट्टी कर देते हैं। इसे देखकर ऐसा लगता है इंसानियत अभी जिंदा है और इस रेस्क्यू